Okay. Attention here! Marked a location. Marked a location. Enemies ahead! Enemies ahead! I need a weapon. I need armor. I need a helmet. I need a backpack. I got supplies. Marked an enemy's death crate. मैं चलो मारी के चलो चलो का नाम तो ना हो चाहता है कि चलो अरे हाँ दुकान में आलू के चावल बेटा कहाँ गए आलू के चालू बेटा कहाँ गए थे? बंदर की झोपड़ी में सो रहे थे। बंदर ने लात मारी रो रहे थे। हाँ देखो ऐसे याद है मेरे को।
Big shout out to Aisvia. I got supplies. Big shout out to BW4 Tanvi bhai. Big shout out to ऋषि भाई. आप बस ये अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें. तो भाई गाना भाई जोन में निकल लो. जोन बहुत दूर है, बहुत ही ज्यादा दूर है. गाड़ी की व्यवस्था भी नहीं है. अपन तो ऐसे कर रहे जैसे मैं जैसे अपन टाइम Search for vehicles. तो यहाँ से ना ले लेते ना भाई. तो ऐसे ना नहीं मरते यार से. गाड़ी देखो, रोड तो मस्त है भाई. मस्त रोड तो मिल गई मेरे को. डीपी मिल गई, स्कारल मिल गई. फोरक्स नहीं मिला यार. फोरक्स किसने मार्क किया था यार, मुझे चाहिए भाई. दे दो यार. मेरे पास ले ले भाई. ठीक चल. फिर मैं क्या तो करूं. मुझे भी दे तुमको फॉरेक्स. भाई ये कोई मुझे भी बात नहीं. ठीक है. नहीं ये कोई बात नहीं. शॉर्ट आउट दिया था ना मैंने आपको, वापस ले लूंगा. I got supplies. नाव नहीं है. अरे 3x नहीं चाहिए ऋषि यार. तू जितना कहो ना उतना ही किया कर. ऋषि माँ का एडवांस मतलब जोन बहुत दूर है. मैं क्या बोल रहा था, अंग्रेजी में बोला. हिंदी में तो बोला. तो वहीं एड्रेस को मत पूरा की नौकरी अपनी यार भैया. अपनी है यार भैया. क्या बोल रहा. 3 नंबर. अरे भाई नाव में चलता है यार. ठीक है इसमें. मैं नहीं बख्श. मेरा 20 बैंडेज है. मैं बख्श सकता हूँ. ऐसी बात नहीं. हो गया. नाव मिल गए. नाव में जा. यार जल्दी आना आए तो भाई. तो इस नाव को मट्टी में क्यों लेके आया. अब कौन ले जाएगा इसको पीछे. पागल है भाई. टीम में पागल भरे हैं. तुम आ जा नहीं करूँ आ जा. अरे तो भाई ये नाव का ऐसे कर दिया ना भाई हमारा ऋषि. हाँ एक और डाल. एक पागल डाल.
आजा भाई, आजा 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 आजा। जाओ जाओ मरने। बहुत दिनों बाद मैं नाव से जा रहा हूँ भाई, बहुत दिनों बाद। अरे तो 4 नंबर को छोड़ के क्यों जा रहे हो? 4 नंबर छोड़ के आप भी तो। बहुत बोरिंग लग रहा है नाव में जाना। अरे जी भाई ठीक है। Watch out! चालीस 4x तो कितना काम कर रहा है यार भाई। क्या हुआ? कितना कैसे काम कर रहा है? फॉरेक्स तो मेरे से पूछना, मैं बताऊंगा तेरे को क्या सेटिंग करनी है तेरे को। तो बिना से पानी मिला दे भाई। बता बता बता। हाँ, अरे बाद में देख, बाद में लगूंगा ना तेरे में मैं कोई बैठ के चलाऊंगा भी। रूही भाई। क्या चलाएगा तू? फॉरेक्स चलाएगा? फॉरेक्स क्या? हाँ, इधर आ, फिर इधर लेट जा। ये बात जा, तो भाई इसमें जा, सेंसिटिविटी में जा, सेंसिटिविटी। एक्टिविटी में आ गया, सेंसिटिविटी में आ गया। तेरे को किसकी चाहिए? एम ओवरऑल सबकी चाहिए या फिर किसकी चाहिए? M4 की चाहिए तेरे को? ठीक है, बात सबकी करवा दे, सबकी करवा दे फर्स्ट क्लास। सबकी बता दूंगा। एक काम कर, रेड डॉट करवा, सबकी करवा दे। अरे तेरे को स्क्रीनशॉट भेज दूंगा, तो कर लेना बाद में। तू मुझे बता दे भाई, 10 मिनट लगेगी, बता दे। चल ठीक है। कैमरा कैमरा से बोलते, कैमरा सेंसिटिविटी, कैमरा में जा। हाँ? कैमरा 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 में आ गया, पैराशूटिंग में आ कैमरा गया। सेंसिटिविटी जा। हाँ, थर्ड पर्सन हाँ, शो कैमरा कर ले। सेंसिटिविटी आ गई। हाँ, थर्ड पर्सन शो कर ले। तो पे कर लूँ। हाँ, फर्स्ट पर्सन नो स्कोप 90 कर ले। 5% उसको 90। हाँ, TPP एम 40 कर ले। और एक कैमरा पैराशूटिंग कितनी करनी है भाई? क्या हुआ? पकड़ में ना कैमरा पैराशूटिंग। गाड़ी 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 गाड़ी। अच्छा ये लाया क्या? तो अरे यार भाई, बैठ जा, गाड़ी में बैठ जा पहले। अच्छा गाड़ी में I'm बैठ जा। really sorry. Watch out! बाद Watch में करें। out! बाद में करेंगे, ये बोल रहा था मैं। लॉबी में खड़े रहेंगे तब करेंगे। ठीक है भाई। Watch out! Enemies ahead!
इसके बाद उन्होंने तीनों को मारते ना दो ट्राई करके इस Watch जगह out! मारते थे आपको बता रहा हूँ Watch बुलाते out! अच्छा यहाँ से अच्छा, बुलाया तुमको यहाँ दो से ट्राई बुला। चाहिए हाँ यहाँ से बुला के वहाँ मारते सब Get in the car. Get in the car. Get in the car. बंदा पीछे बंदा पीछे बंदा Watch पीछे out! बंदा पीछे बंदा अपने अरे मैं तो गाड़ी को भी तिरछी मिर्ची घुमाया था, मैं तो मैं लूंगा कि अरे यार आगे मनीष में आ रही है Watch out! Watch out! Watch out! गाड़ी आ गई। Marked a location. मार दिया मैंने मैं नेट डाला हूँ, मैं नेट डाला हूँ, मत जाओ मैं नेट तो डाला। मेरे सब बंदे मर गए तो फिर हम क्या जॉब छोड़ दें? तो हम क्या जॉब छोड़ दें? आगे बंदे आगे और हमें मेरा फॉरेस्ट उठा दिया तुमने। नहीं हो रहा कि भाई ओगले का कर नहीं ओगले ले स्मोक पड़ी Watch out! अरे हाँ ओक देना भाई, ओक कहाँ है? ओक तो मेरी फेवरेट है। ना भाई फोर एक्स तो पड़ा है ठीक है हाँ, बहुत ही शक्तिमान। ट्राई मत करो, बोल दिया करो गाड़ी लेके चल, हम बैग के ऊपर के लिख के रखते हैं। यार इतना बंदा कम क्यों उठा रहा है ये घर? अबे लूटने तो ढंग से रुको। तो लूट नहीं पाया भाई उठा ले फोर एक्स उठा ले मैं सोच रहा हूँ क्या लूँ क्या नहीं लूँ। मुझे बट डिफिलोड करने दे। नहीं बोलोगे तुम लोग, रुको जोन से बाहर रुको बस। अब लास्ट लूट है मेरी है, अब इसको चिकन डिनर कर दूंगा। हमें दो Watch चार out! आगे ग्रुप है पार दिए नहीं है डी हाँ हाँ भाई Watch out! चेक करेंगे। तेरे यार आया समझ ले ठीक है सर ठीक है, इतना गुस्सा क्यों हो रहे हो? तो आप लेमन ग्रास खाया करो। हाँ इसमें इतना गुस्सा क्यों हो रहे हो? लेवल पे भी कम हो रहा है यार इसी है भाई, इसको दो करने दो भाई, ये मन मर्जी का मालिक है। ये दो नंबर शाना है भाई, बेचारा आराम से बैठा है, साथ खेल रहा है, अच्छा बंदा। यहाँ रोकते कवर में गाड़ी।
यहाँ रोके मत भाई, यहाँ रोके मत, जगह बहुत गंदी है। मस्त जगह है, क्या गंदी जगह है। यहाँ तो भाई पीछे पड़ेगी, नहीं पुरानी जगह में कहीं से पड़ेगी यार। कैसे पड़ेगी बता। यहाँ पे तो यहाँ पे अगर बैठ जाएगा ना, लेट जाएगा, तेरे कहीं से नहीं पड़ेगी। अगर तुम लोग चारों कोनों में रहोगे, बस बताते रहोगे इधर से बंदे आ गए, इधर से बंदे आ गए। Watch out! तो क्या पड़ा है भाई? एक भी किल नहीं किया मैंने यार, एक किल भी नहीं किया भाई। इसलिए वहां तो बोल रहा था मैं सबको मार दिया, बोल रहा है एक ही किल नहीं किया। तेरे दोनों मर्दे मार रहा तेरे बहन की। अरे एक किल नहीं किया, झूठ बोल रहा है। मार कोई कौन ग्रिड का दोनों ऐसे नहीं मारते भाई, तू दिमाग नहीं लगा रहा, देख ऐसे मारते, देख इधर नेट डाल दिया। ऐसे मारते भाई, तुम डरते क्यों इतना। अब मजाक हो गया तो गेम खेलो डाल फिर। डाल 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 ना। क्या हुआ, डर क्यों रहा है। यही खड़ा हूँ मैं देख ले, पहले बोलो मोली। ड्रॉप मंगाया, ड्रॉप मंगाया मैंने भाई। दोनों इमोट दिखाऊं तेरा, देख। याद है, याद है हमें सबको याद है। ये भी रोल बात, ये मस्त था ना इमोट, ये वाला इमोट मस्त लगा था। ये वाला यार मेरे पास नीली नीली बन गन की स्किन है, सारी गन की स्किन नीली है। Watch ड्रॉप out! मंगाया बेटा, तो नीचे लाओ ड्रॉप। Marked a location. पास नहीं है भाई, वो दूर है। यार इसमें को नेक्स्ट मैच नहीं खिलाएंगे, तो बोल दो। फिर इनको यूट्यूब पे सब्सक्राइबर चाहिए, ये बोलते तो है नहीं। बेटा बंदा ना मारना, सब मत कर चाचा, पीछे भी देख। ऋषि मैं बहुत वो हूँ, ठीक है, मेरे को पता है कहाँ क्या है। क्या चाहिए चित्ता, बोलो ना। लोग लूट जाओगे, बंदे लोग लूट के उस Watch जगह पे out! आएंगे भाई। यार ये बंदे के पास सब कुछ है भाई, ये दोनों नंबर के पास सब कुछ है भाई। इसके बाद गन की स्किन भी है, पेन की स्किन भी है, बट यार ये दिखा नहीं रहा भाई, ये दिखा के नहीं कर रहा, ये डाउट है भाई। ये देख इसके पास सीजन 13 का वो भी है, ऑर्नामेंट भी है, एक बैक किल का वो। फिर ऐसे कैसे हो सकता है भाई। अरे दो नंबर, रुकना रुकना, तो ऑर्नामेंट है, ये है कुछ नहीं बोल रहा था, मैं तो बोल रहा था इसमें से आप नहीं कर रहे हो। बोल नहीं रहे भाई तुम। अच्छा अब बंदे आएंगे भाई। Watch out! Watch out! Marked a location. बंदा Marked a सामने, बंदा location. सामने, बंदा। Enemies ahead! On my way! हाँ मैंने मैं दिया था। Marked a location.
Watch out! तरफ बंदा पे, उस तरफ बंदा। Watch out! बंदे रुक गया यार, हम Watch out! यार दो बंदे मैंने बहुत बस उतारा उनको। मत जाओगे तो आप मर सकता हूँ। तो मार दिया क्या? Watch out! बंदा आ रहा है, बंदा आ रहा है, बंदा आ रहा है पीछे।